Welcome to the second day of the Jaipur Literature Festival, the 16th JLF, protected by Dettol, Banega Swasth India, at the front lawn. We are delighted to introduce Daira and Dhanak, companion volumes or nazms by Kaifi Azmi and Jaan Nisar Akhtar. This session is presented by our media partner, Rajasthan Patrika. Dhanak, a collection of poems selected by Shabana Azmi, of poet and lyricist Jaan Nisar Akhtar, Javed Akhtar's father, has been translated from Urdu by Sumantra Ghoshal. Daira, on the other hand, is a collection of poems selected by Javed Akhtar, of Kaifi Azmi, Shabana Azmi's father, and translated from Urdu by Mir Ali Hussain. These multilingual anthologies showcase 25 nazms each of the iconic poets. Written in Nastalik and Devanagari, the books are a tribute by Akhtar and Azmi to the poetic genius of their parents. In conversation with writer, critic, and literary historian Rakshanda Jalil, Akhtar and Azmi discuss Dhanak, i.e. rainbow, and Daira, a circle, books that contain poetry, which is colorful, evocative, and captivating. Our first speaker today, Javed Akhtar, is a renowned poet, writer, activist, lyricist with 5 national awards and 15 Filmfare awards. He has been awarded the Sahitya Academy Award, the Padma Bhushan, and the Padma Shri, among many others. He's also the architect of the Copyright Amendment Bill passed by both houses of the Indian Parliament and is considered one of India's 50 most powerful people today in a survey conducted by India Today. Sir, may we please have you on stage. Our second speaker today is an internationally celebrated film actress, Shabana Azmi, who's also done films and theater for so many years, has won 5 national awards for Best Actress. With 3 of them in a row, an unprecedented feat. She's also won 5 international awards for Best Actress as well. She's highly respected as a social activist campaigner for the rights of women, slum dwellers, and the underprivileged. She was also nominated to the Rajya Sabha and is as well a recipient of the Padma Shri and the Padma Bhushan. Our moderator today is Rakshanda Jalil, a multi-award-winning translator, writer, and literary historian. She has published over 25 books and written over 50 academic papers and essays. She runs an organization called Hindustani Awaz, devoted to the popularization of Hindi-Urdu literature and culture. Ladies and gentlemen, Daira and Dhanak, companion volumes of nazms by Kaifi Azmi and Jaan Nisar Akhtar, Javed Akhtar and Shabana Azmi in conversation with Rakshanda Jalil. Thank you. Thank you for that wonderful introduction. I'd like to make one correction. Kaifi Azmi is not Shabana Azmi's father. You don't introduce him like that. You say, Shabana Azmi is Kaifi Azmi's daughter. You say, Javed Akhtar is Jaan Nisar Akhtar's son. That's just the correction. But I know you meant it well. Thank you very much. Thank you, Shabana, for that very important clarification. We're going to talk about 2 remarkable men, separated by about 4 or 5 years in age. अच्छा ये बात बता दूं कि ये सेशन अंग्रेजी और हिंदुस्तानी दोनों में होगा कोई एतराज जानिसार कैफी आजमी हम असर भी हैं एक वक्त में पैदा हुए हैं बहुत से सिमिलैरिटीज हैं बहुत से डिफरेंसेस हैं हम उन दोनों पे बात करेंगे लेकिन बात को शुरू करते हैं शुरू से यानी इन दो किताबों की शुरुआत कैसे हुई आपने अपने फादर इन लॉ पे शबाना यानी जाने सार साहब पे किताब का एक इंतखाब यानी सिलेक्शन किया जावेद साहब आपने अपने फादर इन लॉ पे यानी कैफी साहब पे उनका इंतखाब और सिलेक्शन और इंट्रोडक्शन ये भी बताना ज़रूरी है दिस इज़ नॉट जस्ट अ सिलेक्शन ऑफ पोएम्स बोथ बुक्स हैव वेरी वैल्युएबल वेरी ल्यूमिनस एसेज ऑन बोथ पोएट्स बाय देम तो ये किसका आइडिया था आप दोनों में से किसने इस किताब के बारे में पहले सोचा ये शबाना जी का आइडिया था माँ बाप का ख्याल इन्हें मुझसे ज़्यादा रहता है तो उन्होंने ही सोचा था एक्चुअली
एक्चुअली मुझे तो याद भी नहीं है कि ये आइडिया किसका था. जावेद साहब हमेशा कहते हैं कि मैंने सोचा, लेकिन इट इज़ एन आइडिया हुज टाइम हैड कम. दिस बुक शुड हैव कम अ लॉन्ग टाइम अगो. देखा जाए तो जावेद साहब और मेरी जो परवरिश हुई है वो प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया इप्टा इन सब के साथ जुड़ी हुई है. और तो ये इतनी सारी सिमिलैरिटीज़ हैं इन दोनों की कि ये किताब तो बहुत पहले आना चाहिए. लेकिन चलिए, देर आए दुरुस्त आए. जी अच्छा, सिमिलैरिटीज़ पे ज़रा और बात करेंगे, लेकिन पहले ज़रा से डिफरेंसेस पे बात कर लें. यानी रोमांस और रेवोल्यूशन उस वक्त के ज़्यादातर शायरों में एक बहुत बड़ा मोटिव है, एक कंटिन्यूस रिकरिंग मोटिव है, एक थीम है. इन दोनों के यहाँ भी है, लेकिन रोमांस को अलग तरह से देखा है. कैफ़ी ने रोमांस को दूसरी तरह से देखा है, जानिसार ने रोमांस को दूसरी तरह से देखा है. शबाना, अभी नाश्ते पर बड़ी दिलचस्प बात हो रही थी आपसे मैरिड लव पे. जी, अब मैरिड लव जो अमूमन ये सोचा जाता है कि इश्क मोहब्बत हुई, चलिए शादी भी हो गई, उसके बाद इश्क मोहब्बत एटलीस्ट उस शख्स से ख़त्म शुद्ध. ख़त्म तो नहीं, लेकिन इजहार, हाँ, उसका इजहार बदल जाता है. चलिए ख़त्म नहीं भी होता है. आपने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात मुझसे कही थी कि कैसे जानिसार में औरत का तसव्वुर बिल्कुल अलग है. थोड़ा सा उस पर बात कीजिए. अगर आप इजाजत दें तो मैंने जो फॉरवर्ड लिखा उसका सुना दूं. आप लोगों की इजाजत है? अरे इतना आहिस्ता से बोलेंगे तो मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आएगा. और जोर से बोलिए. एनीवे, जब तक शबाना ढूंढ रही है, मैं आपको एक बात बता दूं कि जो इन्होंने कहा कि आफ्टर द मैरिज जो है पोएट्री बंद हो जाती है और ये सब शादी से पहले ही मिलन या बिरह, हिजर या वसल वगैरह वगैरह होता है कि हम मिले के दूर हैं. शायद यही वजह है कि जितनी ग्रेट लव स्टोरीज़ हैं वो सब ट्रेजिक एंड पे ख़त्म होती हैं. वो रोमियो जूलियट हो या हीर रांझा हो या ससी पन्नू हो या मिर्ज़ा साहिबान हो या शीरी फरहाद हो, कोई हो, इसलिए कि अगर इस ट्रेजिक एंड पे ये ना ख़त्म हुई होती तो इससे बड़े ट्रेजिक एंड पे ख़त्म होती. लेकिन मैं आपको बता दूं कि जावेद साहब के बारे में बहुत लोगों की गलतफहमी है कि क्योंकि ये बहुत रोमांटिक गाने लिखते हैं तो इसलिए ये ज़ाती ज़िंदगी में बहुत ही रोमांटिक इंसान होंगे. मेरे पास बहुत सारी लड़कियां भाग कर आती हैं और कहती हैं कि आप कितनी लकी हैं कि इतना रोमांटिक पोएट आपका शौहर है, आपके लिए कितनी रोमांटिक चीज़ें लिखते होंगे और बोलते होंगे. तो मैं कहती हूँ कि इनमें एक रोमांटिक हड्डी भी नहीं है. ऐसा कभी नहीं हुआ है कि इन्होंने लफ्ज़ों में कोई रोमांटिक बात मुझसे कही है. तो जब यही शिकायत जावेद साहब से मैं करती हूँ तो आप सुनिएगा कि वो क्या कहते हैं. एक इंटरव्यू में लड़की को जब ये जवाब दिया इंटरव्यूअर को तो वो शॉक होकर मुझे देखने लगी. तो मैंने उससे कहा, देखिए जो लोग सर्कस में ट्रेपीज पे काम करते हैं वो घर में क्या उल्टे लटके रहते हैं? इस बात पे ख़त्म. जायज़ हो गया कि वो एक लफ्ज़ भी नहीं लिखेंगे. अच्छा, अलाउ मी. The PWA poets were prone to exhorting their women to rise and march shoulder to shoulder with their men. Majaz says, तेरे माथे पे ये आंचल बहुत खूब है लेकिन तू इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था. कैफीज औरत also comes to mind. Now these were poems that were written in the early 40s. आप सोचिए आज से कितने साल पहले. तो कैफी औरत में कहते हैं कि कदर अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, कदर अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, तुझ में शोले भी हैं बस अश फिशानी ही नहीं, तू हकीकत भी है दिलचस्प कहानी ही नहीं, तेरी हस्ती भी है एक चीज़ जवानी ही नहीं, अपनी तारीख का उन्वान बदलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे. अब आप सोचिए ये 1940s की लिखी हुई है. अख्तर साहब had another facet which was uniquely his own. His relationship with his women had a different fragrance. He spent reams of paper describing the niswaniyat, the femininity of the women he loved, and his romantic eye didn't miss a single beat. The lowering of the lids, the tantalizing glimpse of a face half seen, a dupatta's border playfully pressed between lightly clenched
teeth. His imagery is striking. I marvel at the precision of the similes he uses. It seals the visual in the reader's mind. Abr mein chup gaya hai aadha chand, chandni chhan rahi hai shaakhon se, jaise khidki ka ek pat khole, jhaankta ho koi salaakhon se. Yaade maazi mein yun khayal tera, daal deta hai dil mein ek halchal, daudte mein kisi haseena ka, jaise aa jaye paon mein aanchal. It was a game of courtship that he played with his women. It was rare for a poet to write in the romantic vein after marriage. There was an abundance of odes to the beloved, but rarely, if ever, did an Urdu poet capture so lovingly every detail of his wife's actions as in Ghar Aangan. Writing from the point of view of a woman is abundantly found in the traditional poetry of Awadhi and Brij Bhasha, but in Urdu it has been a rarity. One finds some poetry of the late 19th century written by a few poets of Awadh, but that was purely pleasure-seeking and quite often bordering on the risque. Akhtar Sahab perhaps is the only Urdu poet who has captured the playful banter of marital life from point of view of the wife. Hint, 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 Javed Sahab. Wo zid pe utar aate hain aksar aukaat. Har cheez pe wo behas karenge mere saath. Hargiz wo na manenge jo main chahungi, lekin jo main chahungi karenge wahi baat. His wife, Safiya Akhtar, once wrote a delightful article, Ghar Ka Bhedi, in which she confessed to the tricks she had to play to coax him into doing something that she wanted. If I ever wanted to go to a party, I would make a big show of how reluctant I was to go. He would immediately rise to the bait and say, but of course we must go. Wo bahut bura manenge agar hum nahi jayenge. Chalo taiyar ho jao, der ho rahi hai. Safiya would leave the room with heavy steps, only to dance with joy in the safety of the bedroom, knowing that her ruse had worked. Had she let on that she was keen to go, he would invariably say, oof, we will be bored to death. Let's stay at home. Ye Javed ke saath main kaafi karti hun, by the way. I find this so refreshing and utterly charming. He was man to woman, not a leader to the masses in his personal relationships. Romantic, demanding, human, a live, throbbing, seductive person who could drive women round the bend with his incorrigible ways, yet they could not help but cling to him. That very nicely lovely. Just brings about the difference, and that's what makes him, I find it so utterly charming, because on the one hand, he is this leader, and he talks about women and working women and laboring women and all that, but in his personal relationship, he makes this, and that I find very, very charming. Javed Sahab, 1930s mein jo ek literary movement shuru hota hai, progressive writers movement, jo apne waqt ka ek bahut ahem movement hai, Hindustan ke kone kone mein wo jata hai, alag alag zabanon mein, Bangla, Marathi, sab zabanon mein jata hai, Urdu mein bhi bahut vigorous hai. तो इसमें हम जानसार को और कैफी को कैसे लोकेट करते हैं? आई थिंक लेट्स गिव एन इंट्रोडक्शन टू दिस मूवमेंट बिकॉज देयर आर सो मेनी यंग पीपल एंड दे मे नॉट बी अवेयर ऑफ अबाउट इट टोटली. इन 1936 देयर वाज एन ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस इन लखनऊ एंड राइटर्स फ्रॉम एवरी लैंग्वेज, तमिल, तेलुगु, मराठी, गुजराती, Kannar, Bengali, Hindi, Urdu, any Punjabi, every language, important writers came to attend that meeting. It was presided by Munshi Premchand, a great writer of Urdu and Hindi. And it was blessed by Gurudev. He had sent a long message and blessed it. These people discussed that what is in present socio-political circumstances, what is the responsibility of the writers and poets? And they decided that this is not the time to talk about beauty and romance and so on and so forth. We should use a pen for social reformation and against the foreign regime. Freedom of expression, women empowerment, and so on. And these people were involved in this movement. तो इनकी शायरी रोमांटिक भी हुई लेकिन
उसका जो मेन थ्रस्ट बाद में हो गया वो सोशियो पॉलिटिकल रेवोल्यूशन की तरफ था, विमेन एम्पावरमेंट की तरफ था, वर्कर्स और फार्मर्स के राइट्स के बारे में था। और इसमें मेरे फादर भी इन्वॉल्व थे, फैज़ इन्वॉल्व थे, सरदार जाफरी इन्वॉल्व थे, साहिर लुधियानवी, कैफी आज़मी एंड मेनी अदर इम्पोर्टेंट पोइट्स। ये मैं तो उर्दू के पोइट्स आपको बता रहा हूँ कि जिनकी हम आज बात कर रहे हैं, दोनों उर्दू पोइट्स हैं। इनके अलावा हर लैंग्वेज के पोइट्स इसमें थे। ये जो इनकी बाद में पोइट्री हुई, ऑब्वियसली एवरी पोइट हैज हिज ओन सेंसिबिलिटी, ओन डिक्शन, ओन स्टाइल, ओन पर्सनैलिटी। तो इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप ये देखते हैं कि हालांकि टॉपिक्स कॉमन हैं, कंसर्न्स कॉमन हैं, लेकिन उनके एटीट्यूड्स में या उनकी अप्रोच में कैसा डिफरेंस है। फैज़ ने एक जगह कैफ़ी साहब के बारे में लिखा है कि कैफ़ी साहब शायरी के एक बागरी सिपाही हैं, उनकी शायरी जो है वो एक बागी की शायरी है, कोई शक नहीं है। मैंने इसमें जो प्रेफेस लिखा है कैफी साहब के बारे में, मैं उसका पहला पैराग्राफ आपको सुनाना चाहूँगा अगर इजाज़त हो आपकी, और आपको क्या प्रॉब्लम है, इजाज़त ही देंगे। देखिए मैं कितनी फर्मा बरदार बीवी हूँ, आपने खुद ही देख लिया ना। वंस एन एक्ट्रेस ऑलवेज एन एक्ट्रेस। आई ब्रॉट दैट अपॉन माई सेल्फ। टुडे स्टेजेस फॉर दैट ओनली फॉर द बैंटर। ओके, कैफी साहब की नज़में पढ़ने से न जाने मुझे क्यों लगता है कि अगर ये नज़में न होती तो मुजस्मे होते, स्टैचू संगमरमर और संगअस्वत के, मार्बल के और ब्लैक स्टोन के, कदावर मजबूत और अपने अंदर बेपनाह कुव्वत लिए खूबसूरत मुजस्मे, जिन्हें हम उसी तरह देखते हैं जिस एहतराम और इज्जत से हम उनकी नज़मों को पढ़ते और सुनते हैं। पावर, कैफ़ी साहब के जैसे मैं कहूँगा कि जानिसार अख्तर की शायरी में जहाँ एक नरमी है और सरेंडर है और कुछ बहुत करीब बैठ के उससे बात करते हैं, कैफ़ी साहब इज़ अ मैन एंड ही इज़ इन लव विद अ वूमन, बट एट एनी स्टेज वो जो एक सर्टन मैस्कुलिन डिग्निटी है वो उनमें कभी नहीं जाती। मतलब उनकी एक बड़ी पोएम मशहूर है कि मैं ये सोचकर उसके दर से उठा था कि वो रोक लेगी, मना लेगी मुझको, और वो क्या हवाओं में वो उड़ता आता था दामन के, दामन पकड़कर बिठा लेगी मुझको, कदम कुछ इस तरह से उठ रहे थे कि आवाज़ देकर बुला लेगी मुझको, मगर उसने रोका ना मुझको, बुलाया ना आवाज़ ही दी ना वापस बुलाया, मैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता ही आया यहाँ तक कि उससे जुदा हो गया मैं। अरे भाई, आपने एक बार भी नहीं सोचा कि मैं वापस चला जाऊँ? ये उनकी पोएट्री में आपको हर जगह मिलता है कि वो मोहब्बत बहुत है मगर उनका जो सेल्फ रिस्पेक्ट पोएट की ईगो है उसमें कभी कमी नहीं आती, वो अपनी जगह है। तुम परेशान हो, बाबे करम यानी अपनी कर्टसी का, अपनी पोलाइटनेस का दरवाज़ा मत खोलो, तुम परेशान ना हो, बाबे करम वा ना करो, और कुछ देर पुकारूँगा चला जाऊँगा। तो ये जो एक तेवर था तो वो मतलब कहीं ना कहीं तो जब रोमांटिक पोएम लिख रहे हैं तभी से रेवोल्यूशनरी थे, फिर तो जब रेवोल्यूशन हाथ आ गया तो फिर तो कौन रोक सकता था उनको। तो उनकी बड़ी नज़में जो हैं उनमें इनहेरेंट पावर बहुत है। और मैं एक नज़्म तो आपको सुनाना ही चाहूँगा कि देखिए क्या है। अच्छा, जब तक जावेद साहब इसको ढूंढें, क्यों मिल गई, इसलिए कि ये बात, क्योंकि गुलजार साहब यहाँ बैठे हैं फ्रंट रो में,
तो मैं इससे हट के आपको बताना चाहती हूँ कि यही कुछ फ़र्क गुलजार साहब और जावेद साहब के एक्सप्रेशन में भी है। तो एक एक वाक़ा था, मैं फिर से यहाँ दोहराऊँगी आपकी इजाज़त से। एक मरतबा ऐसा हुआ कि एक धुन जो है वो मेरे दिमाग में कहीं अटक गई थी। हाँ, वो धुन ऐसी थी, ला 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 ला। उषा वहाँ बैठे हुए, प्लीज डोंट जज मी ऑन माई सिंगिंग, इट्स द पॉइंट दैट आई एम मेकिंग। तो मैंने गुलजार साहब से भी कहा अलग एक कमरे में, और जावेद साहब से भी कहा अलग एक कमरे में, कि देखिए ये धुन अटकी हुई है, प्लीज़ इसके ऊपर कुछ रोमांटिक शब्द आप लिख दीजिए। तो फौरन एक मिनट के अंदर गुलजार साहब ने लिखा, आजा रे पिया मोरे आ कासे कहूँ पिया रे मोरा लागे ना जिया। जावेद साहब लिखते हैं, जा तो से नहीं बोलू ओ जा रे तू ना मेरा सनम तू ना मेरा पिया। तो तकरीबन यही फर्क जाने सर अख्तर और कैफी आसमी पे भी है। The poem's title is आदत। ये देखिए क्या, और हम में से कितने लोग जिंदगी में अनोइंगली ये करते हैं। असीर मतलब कैद, मुद्दतों एक अंधे कुएं में असीर सर पटकता रहा, मुद्दतों में एक अंधे कुएं में असीर सर पटकता रहा गिड़गिड़ाता रहा, रोशनी चाहिए चांदनी चाहिए जिंदगी चाहिए, रोशनी प्यार की चांदनी यार की जिंदगी दार की दार फांसी का तख्ता। अपनी आवाज सुनता रहा रात दिन धीरे धीरे यकीन दिल को आता रहा, सुने संसार में बेवफा यार में दामने दार में, रोशनी भी नहीं चांदनी भी नहीं जिंदगी भी नहीं, जिंदगी एक रात वाहिमा कायनात आदमी बेसबात प्राइज यूजलेस, शहर शहरे हसद गांव उनसे भी बद, इन अंधेरों ने जब पीस डाला मुझे फिर अचानक कुएं ने उछाला मुझे, अपने सीने से बाहर निकाला मुझे, सैकड़ों मिस्र थे सामने सैकड़ों उसके बाजार थे। नाउ दिस इज अ मिथ फ्रॉम बाइबल ओरिजिनली फ्रॉम ओल्ड टेस्टामेंट दैट जोसेफ हु वाज सो हैंडसम दैट रेस्ट ऑफ द यूनिवर्स हैज 1% ब्यूटी एंड ही हैड 9% ऑफ इट, ही वाज सो गुड लुकिंग एंड ही वाज मेड अ स्लेव एंड देन ही वाज सोल्ड इन द मार्केट ऑफ इजिप्ट एंड द old woman who was much older than him, not old but senior to him, Zulekha, she bought him. Saikdon misr the saikdon uske bazaar the, ek boodhi Zulekha nahi jaane kitne khareedar the, bahta jata tha Yusuf ka mol log bikne ko taiyar the, खुल गए महसबूनों के सर रेशमी चादरें हट गईं पलकें झपकी न नजरें झुकी मरमरी उंगलियां कट गईं, कि उस वक्त जो लड़कियां थीं वो कुछ काट रही थी आलू या प्याज या जो भी, एंड जब वो सामने से गुजरा तो उन्होंने अपनी उंगलियां काट ली, मरमरी उंगलियां कट गईं, हाथ दामन तक आया कोई धज्जियां दूर तक बट गईं। गुलजार साहब इसमें मुझे एक बड़ा जंप कट लगता है, हाथ दामन तक आया कोई धज्जियां दूर तक बट गई, प्रोसेस दिखाई नहीं दिया इतना तेजी से हुआ। मैंने डरकर कुएं में लगा दी छलांग, सर पटकने लगा फिर उसी कर्ब से फिर उसी दर से गिड़गिड़ाने लगा, रोशनी चाहिए चांदनी चाहिए जिंदगी चाहिए। Shabana, I had a question for you. I know that Javed Saab is intimately familiar with Kaifi's entire oeuvre. बहुत सी चीज़ें उन्हें याद हैं, बहुत सी चीज़ें उन्हें पढ़ी हैं, लेकिन आप किस हद तक जानेसार की पोइट्री से फेमिलियर थी इस किताब को करने से पहले, और हाउ डिड यू मेक दिस सिलेक्शन? इट वॉज अ वेरी वेरी डॉन्टिंग टास्क बिकॉज ही वॉज अ वेरी प्रोलिफिक राइटर, और इतनी शायरी उनकी है कि उसमें से सिर्फ 25
पोएम्स चुनना मेरे लिए बहुत ही इट वॉज़ अ वेरी डॉन्टिंग थिंग. मैंने जाहिर है कि जावेद साहब से भी कुछ मशवरे लिए, फिर फाइनली मैंने कहा कि जो द पोएम्स दैट स्पीक टू मी आई शुड जस्ट चूज देम बिकॉज आफ्टर ऑल इट्स माई सिलेक्शन. एक बात ज़रूर थी कि देखिए इनको ट्रांसलेट करना था, एंड इट्स फेमसली सेड अबाउट ट्रांसलेटिंग पोएट्री दैट ट्रांसलेटिंग पोएट्री इज लाइक पोरिंग फ्रेगरेंस, इज लाइक पोरिंग परफ्यूम फ्रॉम वन बॉटल इन टू द अदर, सम ऑफ द फ्रेगरेंस इज बाउंड टू बी लॉस्ट. सो आई वॉज कॉन्शियस ऑफ दैट, एंड आई वॉज कॉन्शियस ऑफ द फैक्ट दैट इन द इंग्लिश ट्रांसलेशन दे मस्ट स्टैंड अलोन एज poems, and that choice was obviously difficult. Now I was very keen ke Akhtar sahab ki kuch ghazlein hain jo mujhe bahut pasand hain, to maine kaha unko zarur include karna chahiye, lekin Javed had very clear ideas that ghazal does not lend itself to translation as much as nazm does, and I would like Javed sahab to share it with you. Dekhiye, ghazal is an extremely interesting form of writing. मुझे हैरत होती है कि यूरोप ने ये जो ग़ज़ल है इसका इस फॉर्म को क्यों नहीं यूज किया, और ये तो शायद कहीं भी नहीं है सिवाय नहीं इन द सबकॉन्टिनेंट. हमारे यहाँ तो बहुत जगह है, हमारे यहाँ तो पंजाबी में भी गज़ल होती है और बहुत अच्छी होती है, गुजराती में गज़ल होती है और बहुत अच्छी होती है, मराठी में गज़ल होती है अच्छी होती है, और उर्दू हिंदी में होती है, हिंदी के शायरों ने बहुत गज़लें लिखी हैं, उर्दू शायर तो खैर लिखते ही हैं, मगर पंजाबी के यहाँ मालूम नहीं कितने पंजाबी. एक आध शेर में गज़ल का सुनाता हूँ जो मुझे बेहद पसंद है. ये कुछ उंज भी रहा औखियाँ सन, कुछ गलज गमादा तौक भी सी, कुछ शहर दी लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरंदा शौक भी सी. वाह. तो ये गज़ल है क्या? गज़ल सुनते सब हैं, गज़ल की बात सब करते हैं, लेकिन मुझे लगता है बहुत लोगों को नहीं मालूम कि इसका फॉर्म क्या है, एंड वाई इट इज़ नॉट कंड्यूसिव फॉर ट्रांसलेशन. देखिए, गज़ल का जो पहला शेर होता है, शेर का मतलब टू लाइन, पंक्तियाँ, दो पंक्तियों का एक शेर बनता है, उसमें दोनों लाइंस में राइम होता है. वो मतला, इन डिक्शनरी मतला का मतलब है होराइजन. सो इट मीन्स दिस पर्टिकुलर शेर, दिस फर्स्ट वन इज द होराइजन ऑफ द गज़ल. अब उसमें दोनों में राइम है, दोनों लाइन में. लेकिन राइम के अलावा एक और चीज़ होती है जो कि ना ग्रीक पोइट्री में है, ना इटालियन रोमन पोइट्री में है, ना इंग्लिश पोइट्री में है, ना फ्रेंच पोइट्री में है, ना संस्कृत में है, ना कहीं और, ये ना अरेबिक में है. ये इन्वेंट किया था पर्शियंस ने, जिसको कहते हैं रदीफ. राइम के बाद भी कोई चीज़ होती है, राइम तो हर शेर में बदलते रहते हैं, लेकिन ये रिकरिंग होती है, ये कंटिन्यू होती है. जैसे दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, तो हुआ और दवा तो राइम है, ये क्या है, बाद में कुछ और आ रहा है, बार बार आ रहा है, दोनों बार आ रहा है, उसके आगे भी आएगा. उसके बाद जो शेर आते हैं आफ्टर द होराइजन ऑफ द गज़ल मतला, उसमें पहले लाइन में राइम नहीं होता, सेकेंड लाइन राइम और रदीफ को कंफर्म करती है. हमें मुश्ताक और वो बेजार, कुछ नहीं है, या इलाही ये माजरा क्या है, अब वापस आ गया रा, राइम आया और क्या है, रदीफ. अच्छा, एवरी शेर ऑफ गजल इज कंप्लीट इन इटसेल्फ, उसके आगे का और उसके पीछे का शेर अगर उसका उससे कोई संबंध नहीं है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अपने अंदर कंप्लीट है. इट इज़ लाइक अ बॉक्स ऑफ असॉर्टेड बिस्किट्स, कि अलग अलग मज़े के बिस्किट एक डिब्बे में हैं. अब ये देखिए कि इसे क्या डिफरेंट टॉपिक्स पे शेयर हैं, तो फिर व्हाट इज पुटिंग देम टुगेदर, मीटर, राइम एंड रदीफ. कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, नहीं आती चल रहा है, बर नज़र घर धर, ये राइम चल रहा है. अब आप जब ट्रांसलेट करेंगे
तो उसमें ना ये मीटर रहेगा, ना उसमें वो राइम रहेगा और ना उसमें रदीफ रहेगी, तो फिर टॉपिक्स तो अलग ही हैं, तो ये स्कैटर हो जाएगा बिल्कुल. वाइल इन अ पोएम देर इज वन थॉट विच स्टार्ट्स फ्रॉम द बिगनिंग एंड एंड्स एट द लास्ट लाइन, तो उसमें एक कोहरेंस है जिस कैन इट गिव्स इटसेल्फ फॉर अ ट्रांसलेशन. वो गजल में जब आप ट्रांसलेशन करें, एक शेर ट्रांसलेट कर दो ठीक है, लेकिन जब पूरी करोगे तो लोग परेशान हो जाएंगे कि एक साथ हैं क्यों, इसका रीज़न क्या है. जो डोरी थी फूलों के बीच में, जो एक हार बना रही थी, वो डोरी तो आपने निकाल ली, वो डोरी थी राइम, वो डोरी थी रदीफ, वो डोरी थी मीटर, वो तो आपने खींच ली, अब तो फूल तो बिखर गए. इसलिए मुझे लगता है कि गज़ल इज नॉट रेडी फॉर ट्रांसलेशन. एक कपलेट आप कर सकते हैं सेपरेटली, दैट इज पॉसिबल, बट नॉट द कंप्लीट गज़ल. जो लोग इससे वाकिफ नहीं है वो तो बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएंगे. Thank you for that. That was a very valuable master class on the ghazal, and I'm sure there are young people here who will benefit from this. Ab hamara waqt zara kam ho raha hai, to mujhe ye lagta hai ki aap dono se meri darkhwast hogi ki ek ek apni pasandeeda dono kitabon mein se nazm padh dein. Shabana, aap shuru kar dein. It's a tall order, lekin main ek choti si. तज़िया, विच मीन्स एनालिसिस. मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन फिर भी तू पास जब नहीं होती, खुद को कितना उदास पाता हूँ, गुम से अपने हवास पाता हूँ. जाने क्या धुन समाई रहती है, एक खामोशी सी छाई रहती है. दिल से भी गुफ्तगू नहीं होती, मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन. नाउ द ट्रांसलेशन, आई डू नॉट डिज़ायर यू एंड येट व्हेन यू आर नॉट नियर आई फाइंड माई सेल्फ फॉलोन एंड माई सेंसेस लूज देयर कीननेस. स्ट्रेंज थॉट्स ओवरकम मी, अ साइलेंस ओवरवेलम्स मी. आई कैन नॉट कन्वर्स इवन विद माई ओन हार्ट. आई डू नॉट डिज़ायर यू एंड येट. मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन फिर भी रह रह के मेरे कानों में गूंजती है तेरी हंसी आवाज़, जैसे नादीदा कोई बजता साज. हर सदा नागवार होती है, दिल की धड़कन भी बार होती है. इन सुकूत आशना तरानों में मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन. आई डू नॉट डिज़ायर यू एंड येट एवरी सो ऑफन आई हियर द टिंकलिंग ऑफ योर स्वीट वॉइस लाइक नोट्स फ्रॉम एन अनसीन इंस्ट्रूमेंट. Each sound is jarring, each heartbeat a burden. These melodies that sound in silence, I do not desire you and yet. मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन फिर भी शब की तवील खिलवत में तेरे औकात सोचता हूँ मैं, तेरी हर बात सोचता हूँ मैं. कौन से फूल तुझको भाते हैं, रंग क्या क्या पसंद आते हैं. खो सा जाता हूँ तेरी जन्नत में, मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन. I do not desire you and yet in the solitude of this long night I think of your many selves and remember all of you, everything, the flowers you liked, the colors you favored. I lose myself in the paradise of you. I do not desire you and yet. Main tujhe chahta nahi lekin phir bhi ehsaas se nijaat nahi. Sochta hu to ranj hota hai, dil ko jaise koi dubota hai. जिसको इतना सराहता हूँ मैं, जिसको इस दर्जा चाहता हूँ मैं, उसमें तेरी सी कोई बात नहीं. मैं तुझे चाहता नहीं लेकिन. आई डू नॉट डिज़ायर यू एंड येट देर इज़ नो डिलीवरेंस फ्रॉम दीज फीलिंग्स. आई थिंक एंड आई एम मेड सैड एज इफ समवन ड्राउन्स माई हार्ट अंडर वाटर. द वन पर्सन दैट आई लाइक सो मच, द वन पर्सन दैट आई लव सो मच, देर इज़ नथिंग ऑफ यू देयर. आई डू नॉट डिज़ायर यू and yet. Thank you. Allow me to say something about this poem that she has read. I think it's a very clever poem. The poet is flattering the lady
to the hilt, and at the same time he's saying, but I don't love you. So he's not committing. Constantly praising her, constantly saying, I keep on thinking about you day and night and so on. I think which flowers you like and what colors you prefer, but I don't love you. So he has put the ball in her court. Now she has to do something that he starts loving her. तो ये जो है ये बहुत स्मार्ट मूव थी मुझे अच्छी लगी ये स्मार्ट मूव आपने भी बहुत इनहेरिट किया है जावेद साहब एक किस्सा मैं सॉरी आप सुनाने से पहले एक किस्सा एक मरतबा ऐसा हुआ था कि वी वांट मैरिड देन एंड आई लव फ्लावर्स एंड वी वर पासिंग बाय फ्लावर शॉप दिस इज अ पर्सनल स्टोरी दैट आई एम सेइंग वी बीन मैरिड सो लॉन्ग दैट आई कैन अफोर्ड टू से इट ओके So I said, "Kitne khoobsurat phool hain." And Javed Saab stopped the car and bought the entire shop of flowers and put it in the car. So they came out of everywhere, and I was so thrilled. Anything that I had after that, I said, "But this is too beautiful." And then after a couple of days, we had a fight and we weren't talking. So Javed Saab sends me. Line which is not written by him, I can't remember, but no, no, it was written. वो बहुत अच्छा है, his passed away, his name was Jamal Ehsani. उसका एक शेर जो मुझे बहुत पसंद था. मैं सुनाऊंगी वो शेर. हाँ, वो शेर तुम सुनाओ. उसी मकाम पर कल मुझको देख के तन्हा, उसी मकाम पर कल मुझको देख के तन्हा, बहुत उदास हुए फूल बेचने वाले. अब देखिए कितनी टेढ़ी तरह से ये बात बोल रहे हैं. तो मैं अपनी अम्मा के पास गई और मैंने कहा कितना खूबसूरत लिखा, बस मैं तो मर गई. शी सेइंग ये शायर से बच के रहो, ये इसी तरह लफ्जों में आपको पलटते फिरते हैं. आफ्टर दैट यू विल नो. मैं अभी तक भुगत रही हूँ उस बात को. तो ये उन्होंने अपने अब्बा से ही सीखी थी ये बात. चलिए अब इतने दिन गुजर गए तो मैं भी आपको एक छोटी सी रियलिटी बता दूँ और आप ट्राई करके देख लीजिएगा. होलसेल में आप फ्लावर्स लें तो थोड़े सस्ते मिल जाते हैं. अच्छा साहब, अब जब रोमांटिक ही बात हो रही है तो मैं अपने फादर लॉ को पीछे तो नहीं रहने दूंगा. एक उनकी नज़्म है, बहुत खूबसूरत नज़्म. एक बोसा अकिस. जब भी चूम लेता हूँ उन हसीन आँखों को, सौ चराग अंधेरे में झिल मिलाने लगते हैं. फूल क्या, शगुफे क्या, चांद क्या, सितारे क्या, सब रकीब कदमों पर सर झुकाने लगते हैं. रक्स करने लगती हैं मूर्तें अजंता की, मुद्दतों के लब बस्ता गार गाने लगते हैं. फूल खिलने लगते हैं उजड़े उजड़े गुलशन में, प्यासी प्यासी धरती पर अब्र छाने लगते हैं. लम्हा भर को ये दुनिया जुल्म छोड़ देती है, लम्हा भर को सब पत्थर मुस्कुराने लगते हैं. जब भी चूम लेता हूँ इन हसीन आँखों को. थैंक यू. ये अब तक तो बहुत अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं, लेकिन इस किताब को लेकर कोई डिसएग्रीमेंट्स भी हुए कि नहीं ये ज़रूर कीजिए या ये मत कीजिए, ऐसा कुछ हुआ? Or you set boundaries? नहीं, वो कोई इसमें कोई hostility कहीं नहीं आई. और बहस तो होती है कि कौन सी ये नज़्म रखी जाए, ये मत रखो या ये रख लो. एक आध नज़्म शायद मुझे बहुत पसंद थी, वो नहीं, शबाना ने कहा कि नहीं वो बेहतर है, ये मत रखो, तो मैंने मान लिया. एक आध बार शबाना ने मेरी बात मान ली, लेकिन ऑन दी होल जो चॉइस है वो शबाना की अपनी है, मेरी अपनी है. Because the body of work is so large, beautiful, yes, and so large. So like I said, ultimately, I just chose what spoke to me. And the translatability. Right. So I have been shown a sign, which means we just have 10 minutes left. And we'll take questions from the audience. But my request to all of you is keep your questions really, really very short so more people can ask. Ask kyun? Kab se? Bas itna kaafi. Yeah, please just go around with the mics. Yeah, there's somebody right here, a young person right here. Please introduce yourself. Hello,
हेलो हेलो, मेरा नाम स्वर्णिम अशोक शर्मा है। एक सवाल है आप दोनों से कि शमसुर रहमान फारूकी साहब ने एक बात कही थी खुदामा इब्न काफे जाफर को कोट करते हुए, उन्होंने कहा था पोएट्री, किसको कोट करते हुए? खुदामा इब्न जाफर को। अच्छा, फर्स्ट आर अ पोएट लिटरेरी थ्योरिस्ट। अच्छा, तो उनको कोट करते हुए उन्होंने एक बात कही थी कि जो पोएट्री होती है उसमें दो बातें होना ज़रूरी है, एक तो उसमें मायने हो, उसकी कुछ मीनिंग हो, दूसरा वो इंटेंडेड हो। क्या कि इंटेंडेड हो, कॉन्शियसली हाँ। आप कह रहे हैं पोएट्री, ऐसा नहीं है कि मेरे दिमाग में आई मैंने कह दी, तो वो इंटेंडेड हो कि आज मैं पोएट्री लिखने जा रहा हूँ और मैंने आज लिखी है, तो इस पे आपके क्या व्यूज हैं दोनों? No, I don't totally, I have great respect for Shamsurrahman Farooqi sahab. He was a great critic, great scholar of literature. Lekin intended ho ka kya matlab hai? Bhai, obviously, koi aadmi aisa to nahi hai ki wo bana raha tha khana, achanak ek poem ban gayi. Ye to nahi ho sakta hai. Ki sahab, main khichdi banane nikla aur dekha to poem taiyar ho. To intended hi hoti. Iska matlab kya hai ki intended ho? Ek. दूसरी बात यह है कि पूरे इंटेंशन भी नहीं होना चाहिए, एवरीथिंग शुड नॉट बी डन बाय द कॉन्शियस माइंड। अगर आप सब सोच समझ के कर रहे हैं तो पोएट्री नहीं, वो प्रोजेक्ट है। फैक्ट क्या है कि जैसे कंट्रीज के बीच में नो मैन्स लैंड होता है, वैसे ही हमारे कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड के बीच में भी एक नो मैन्स लैंड है। बहुत सारी बातें हैं जो हम जानते हैं लेकिन हम नहीं जानते कि हम जानते हैं, दैट इज योर सबकॉन्शियस। पोएट्री जब कॉन्शियस माइंड रिलैक्स हो जाता है, ईजी हो जाता है, अपनी क्लेवरनेस को भुला देता है, अपने मैनिपुलेशन को किनारे कर देता है और धीरे से उस नो मैन लैंड की तरफ जाके एक फ्रेंडली जेस्चर देता है सबकॉन्शियस को, तो सबकॉन्शियस और कॉन्शियस माइंड एक जगह मिलते हैं और वहाँ से ही पोएट्री होती है। सच ये है कि गुलजार साहब जैसे बड़े पोएट बैठे हैं, वो मुझसे बेहतर आपको बता सकेंगे कि ऑफन इट हैपन्स दैट यू स्टार्ट राइटिंग अ पोएम एंड यू थिंक द पोएम विल एंड देयर, बट द पोएम बिकम्स सेल्फ जनरेटिंग एंड इट टेक्स यू इन सम अदर डायरेक्शन एंड एंड समवेयर एल्स। तो ये इंटेंडेड तो नहीं था, ये तो पोएम जो है इट सून बिकम्स आफ्टर अ फ्यू लाइन्स अ पर्सनैलिटी इन इट सेल्फ, एन आइडेंटिटी इन इट सेल्फ, एंड यू हैव टू बी फ्रेंडली विद दिस पोएम। वो हर बात आपकी नहीं मानती है। तो ये जो कहना कि टोटली इंटेंडेड होना चाहिए, ये सिर्फ एक स्कॉलर और क्रिटिक कह सकता, पोइट नहीं कहेगा। अच्छा जावेद साहब, एक इस सवाल से जुड़ता हुआ अगर मैं आपसे एक सवाल पूछ लूँ, आपसे एक दफ़ा बात हुई थी गज़ल और नज़्म के फ़र्क से, तो गज़ल का तो एक फॉर्मेट है, उसमें आप यू पोरिंग ओल्ड वाइन इन न्यू बॉटल्स किस्म का, नज़्म की एक एनर्जी होती है जो बात आप कह रहे हैं कि नज़्म आपको कहाँ ले जाती है, ये शायद अक्सर शायर को भी नहीं मालूम होता, आपको लगता है ऐसा है? देखिए, पहले तो गज़ल में ऐसा नहीं है कि गज़ल लिखना कोई आसान काम है। कोई भी काम, चाहे कुर्सी बनानी हो, टेबल बनानी हो, या खाना बनाना हो, या कपड़े सीने हो, ख़राब तरीके से तो हर काम करना आसान है, लेकिन इफ़ यू वॉन्ट टू अचीव सम एक्सीलेंस देन देर इज़ नथिंग विच इज़ ईजी। जहाँ तक गज़ल की बात है, उसमें तो बड़ा चैलेंज क्या है कि जो मास्टर्स हैं उन्होंने ज़्यादातर गज़ल ही लिखी हैं, तो उन्होंने स्टैंडर्ड जो बार है वो इतना हाई कर दिया है कि हम पंजों पे खड़े हो जाए, कूदे भी तो वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे, नहीं पहुँच पाएंगे। कोई ऐसी बात कहना जो नहीं कही गई है गज़ल में, बड़ा मुश्किल काम है। अब वो एक शायर था गालिब, इतनी सी किताब है उसकी, दुनिया का कोई इशू हो, ह्यूमन रिलेशनशिप का कोई कॉम्प्लिकेशन हो, साइकोलॉजी की कोई उलझन हो, आपको उस किताब में उस पर शेर मिल जाएगा, कि वो शेर जो है वो उस बात को कह रहा है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। तो ऐसे ऐसे मास्टर्स, मीर वाले ऐसे ऐसे पैदा हुए सौदा, तो अब हम कोई गज़ल में कमाल करें वो बड़ा मुश्किल काम है। हालांकि आज जो यंगस्टर्स हैं बहुत अच्छी गज़ल लिख रहे हैं, उन्होंने पूरा मेटाफर और लैंग्वेज जो स्टाइल चेंज किया है, लेकिन गज़ल लिखना आसान काम नहीं है। मगर फिर भी, हैविंग सेड दिस, लेट मी ऐड
गजल क्योंकि दो लाइन में है तो इट डेवलप सिंबल्स, वरना दो लाइन में पूरी बात कहना मुश्किल है, तो इसके सिंबल्स होते हैं। इस सिंबल्स को यूज़ करके कभी कभी आप एक एम्बिग्युटी पैदा कर लेते हैं कि पढ़ने वाला वो माने निकाल लेता है जो आपके थे ही नहीं। कभी कभी इसमें ये एब्स्ट्रैक्शन में या मेटाफर्स में और सिमिलीज में, इसमें सिंबल्स में ये कन्फ्यूजन होता है कि कुछ निकल आया मतलब ना। पोएम में तो जो पोएट का इंटेलेक्चुअल हाइट है वो बिल्कुल नप जाता है, यहाँ फ्रॉड नहीं कर सकते आप, पकड़े जाएंगे। इसलिए कि आपको एक ही बात पूरी बतानी है पोएम में, तो वहाँ पोएम में आपकी थॉट जो है वो क्लैरिटी चाहिए उसमें, वो चाहे सबकॉन्शियस से आए या कॉन्शियस से आए, लेकिन उसका कोहरन जो है अल्टीमेटली पूरा होना चाहिए। उसमें आप वेग होके निकल जाएं, करते हैं कोशिश लोग, वो काम नहीं चलता। वो तो आपको बताना होगा आप कह क्या रहे हैं, ये एम्बिग्विटी गज़ल में चल जाती है। तो लिखना दोनों ही काम मुश्किल है। अभी पूछे भाई क्रिकेट खेलना मुश्किल है कि हॉकी खेलना, आप कैसे बताएं आपको, दोनों ही काम मुश्किल है, लेकिन खेल अलग अलग हैं। अच्छा, वन लास्ट क्वेश्चन। एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी कि एज somebody who doesn't write, wouldn't dare to write poetry, but somebody who admires poetry a lot, मेरी जावेद साहब से ये बहुत बहस होती है कि भैया आपने तो लिख दी मगर वो मुझसे बात कर रही है, तो उसमें जो मायने मुझे मिल रहे हैं वो भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरा फुल इन्वॉल्वमेंट है उसमें। तो जावेद साहब उससे डिसएग्री करते हैं? नहीं, मैं देखिए पूरी तरह डिसएग्री नहीं करता हूँ, ऐसी बात नहीं है। बात क्या है कि चाहे वो पेंटिंग हो, चाहे वो एक सिम्फनी हो, और चाहे वो एक पोएम हो या एक शेर हो, वो कंप्लीट तो व्यूअर या लिसनर या रीडर के साथ ही होता है। आपकी कोई फीलिंग्स है, आपके कोई इमोशन है। अब शायर ने एक शेर लिखा, वो कनेक्ट होता है आपके एक्सपीरियंस और आपके इमोशन से, तो उसमें आपको ज़िंदगी दिखाई देती है, तो आप उसके दिल को, आपके दिल को टच करता। अरे ये थॉट तो मेरे पास इन शब्दों में नहीं थे, लेकिन ये फीलिंग तो कहीं मेरे भी चारों तरफ रही है, मुझ में रही है, ये सही है ये बात, तो तब वो शेर कंप्लीट होता है, तब वो म्यूज़िक कंप्लीट होती है, तब वो पेंटिंग कंप्लीट होती है, जब आप उस पर रिएक्ट करते हैं। उसके लिए एक पार्टिसिपेशन चाहिए, जो चीज़ फ्रोजन है कि जो उसका मतलब है बस वो मतलब है। नहर पर चल रही है पंचक्की, धुन की पूरी है काम की पक्की, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, अरे तो इसमें कोई दूसरा माने तो निकल नहीं सकते। तो ये अच्छी पोएट्री नहीं है। पोएट्री वो होनी चाहिए जो आपके अंदर जाए, मेल्ट हो, और आप अपना जो रेपर्टुआर है इमोशन का, एक्सपीरियंस का, उसे कनेक्ट कर। यहाँ तक सही है, लेकिन अगर मैं शेर आपको सुनाऊँ कि ढूंढे कहाँ उसे, फिराक का शेर है, रह गुजार नक्शे कदम यानी फुटप्रिंट्स, ढूंढे कहाँ उसे के हर एक रह गुजार से, उसने तो अपने नक्शे कदम तक उठा लिए। अब ये शेर सुन के बहुत खूबसूरत शेर है, लेकिन ये शुरू से कहे कि ये ठीक सही बात है, वो कह रहा है कि ये वेदर चेंज तो हो रहा है, तो भाई ये मतलब नहीं है उसका, आपको इतनी लिबर्टी नहीं दी जा सकती कि ये जो है बिल्कुल देखो सही कह रहा है, नॉर्थ पोल में ग्लेशियर जो है, तो ये तो शेर में नहीं है, मतलब आप कुछ भी चाहे निकाल ले मारे, ये नहीं हो सकता है। ओके, ग्रांटेड ग्रांटेड। ओके, वन वेरी शॉर्ट क्वेश्चन सुदीप, इफ यू कैन आस्क इट वेरी वेरी ब्रीफली। And Sudeep, of course, is a very good poet and also has translated work, so he has the greatest legitimacy, I think. Make it really short, Sudeep. This has been, Rakshanda said, a masterclass in prosody of all sorts, you know, including musicality and all that. I have one very quick question because the time is short. In English, I often see Urdu poetry when it's translated, whatever is available and whatever we've read, the line length tends to be very sloppy and too long as compared to the original. How would you tell young translators? Of course, we've had this discussion ourselves. To do that, because line length visually also distracts.
translation. I think that Rakshanda is the best person to answer that because she translates so much. Sudeep, it is unequal, yes, but I don't like the use of the word sloppy. The unequal is simply because syntax is different. You can't frog march Urdu to the beat of English. It will just not sit. जिसको कहते हैं बैठेगी नहीं वो तो लाइन लेंथ का अलग अलग होना लाजमी है अगर आप वर्ड फॉर वर्ड मैच करेंगे इट विल रीड लाइक अ सबटाइटल इन अ फिल्म एंड दैट्स नॉट व्हाट ट्रांसलेशन इज बट यू नो अनदर थिंग जावेद साहब आईड लाइक यू टू शेयर द डिफरेंस बिटवीन इंग्लिश एंड उर्दू दैट यू से दैट इंग्लिश जो हाइड करती है जो मेन चीज़ है उसको वो बताइए ना जरा सा देखिए अंग्रेज़ी की जो सिंटेक्स है जो ग्रामर है वो बहुत स्मार्ट है आप कोई भी सेंटेंस ले लीजिए टेक एनी सेंटेंस इन इंग्लिश द सस्पेंस ऑफ द सेंटेंस रिवील इन द वेरी लास्ट वर्ड वेयर आर यू गोइंग आई एम गोइंग टू माई होम व्हाट वुड यू लाइक टू ईट आई वॉन्ट टू हैव अ सैंडविच So the last word will reveal the suspense. So the prose in English is very sharp, to the point, very smart. मगर यही handicap उन्हें English poetry में हो जाता है. हिंदी में. हिंदी उर्दू की जो हमारी syntax है, अब क्या है कि मैं बोलूँ, तुम कहाँ जा रहे हो, रहे हो, ये सब क्या? जा पे suspense निकल गया था, रहे हो, मैं घर जा रहा हूँ, तो ढीला हो रहा है. I'm going home. तो चार पाया लेकिन यही जो एक वो है इजी एटीट्यूड वो पोएट्री में काम आता है उनका हैंडीकैप हो जाता है उनकी पोएट्री बिकॉज इतना क्रिस्प है सिंटैक्स कि वो पोएट्री में वो लिल्ट वो म्यूजिकैलिटी आ ही नहीं पाती अब आप देखिए यहाँ बड़े बड़े स्मार्ट लोग बैठे हैं मैं एक शेर आपको सुनाता हूँ कोई मुझे उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करके बता दे शाम भी थी धुआं धुआं हुस्न भी था उदास उदास दिल को कई कहानियां याद सी आके रह गई वाह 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 फिर आप इसे याद सी कैसे करोगे और आके रह गई मतलब आप जरा देखिए उसकी डेलिकेसी क्या है उसमें कौन कौन से स्टेजेस है याद सी आके रह गई याद सी आई याद आई कि नहीं आई नहीं याद सी आ गई रह गई अरे ये जो हमारा एम्बिग्विटी है ये जो एक लिल्ट है एक जो इजी फ्लो है वो इंग्लिश में नहीं आ सकता तो दिस इज होमवर्क फॉर यू गाइस इसी शेर को लेके आप लोग इसको ट्रांसलेट करने की आज कोशिश करिए शुक्रिया हमने शुरू किया पोइट्री की खूबियों से और हमने ख़त्म किया ट्रांसलेशन की कमजोरियों से इसको एंड करने के लिए थोड़ी सी ओरिजिनल पोएट्री भी है पार्टली ओरिजिनल मोस्टली प्लेजराइज्ड दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम नजर में ख्वाबों की बिजलियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम और अगर जेएलएफ पर जावेद साहब और शबाना जी के सेशन को सुन रहे हो तो जिंदा हो तुम We would like to thank all three of them for that beautiful session and Rajasthan Patrika for their support. They both will be at the book signing stall on our right to sign the books and you can ask any of your questions there as well. Thank you and we hope to see you at the next session.